मेरा हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि खैरात देना ग़लत काम है या किसी भी को खैरात देना ग़लत काम है मेरा मतलब ये है आपसे बोलने का कि एक शख्स जो रोज़ाना और सालों से इसी काम में लगा हुआ है क्या उसको देना जायज़ है क्या उसको देने से आपकी ज़क़ात और आपकी खैरत कबूल होगी क्या आपको उसकी देने सवाब मिलेगा किसी भी ऐसे शख़्स को खैरत देना जो कि हमें रोज़ नज़र आ रहा है और उसका एक ये पेशा है रोज़ाना की बुनियाद पे भीख मांगना और आपको ये भी नज़र आ रहा है कि वो बिल्कुल हाथ पैर उसके सलामत हैं हट्टा खट्टा है कोई उसको प्रॉब्लम नहीं है और रोज़ाना उसका यही काम है सिर्फ भीख मांगना और हम बड़ी ख़ुशी से उसको भीख देते हैं यानी हम भी ख़ुद गुनागार हो रहे हैं कि ऐसे शख्स को भीग के जो उसका मुस्तक ही नहीं है जानते पूछते कि ये उस शख़्स का रोज़ाना का पेशा है और वो भिकारी ही है और भीख मांगता है और उसी से उसका गुज़र गुज़र होता है तो हम क्यों ऐसे शख्स को भीख देते हैं जो उस खैरात का हकदार है ही नहीं फिर उस शख़्स को तो भिखारी हमने बनाया क्योंकि हमने उसको इजी इनकम का आदि बना दिया उसको मेहनत करने के बजाय भी मांगने में ज़्यादा आसानी महसूस हो रही है क्योंकि वो किसी से भी मांगते हैं और हम बहुत से लोग उसको दे देते हैं भीख तो वो तो गुनाकार हुआ ही और उसके गुनाह में हम भी शरीक हो गए बहुत से लोग ये बोलते हैं कि जी हमारी नीयत तो अच्छी है तो हम तो अच्छी नीयत से देते हैं तो देखें अच्छी नीयत से चोरी जायज़ नहीं हो जाती अच्छी नीयत से गुना जायज़ नहीं हो जाता अच्छी नीयत से रिश्वत देना जायज़ नहीं हो जाता इसी तरह अच्छी नीयत से खैरात आपकी जायज़ नहीं हो जाती हाँ अगर आप अच्छी नीयत से खैरत मुस्तक को दे रहे हैं तो वो सौ फ़ीसद जायज़ हो जाती है क्योंकि हमने उनको फ़कीर रखा हुआ है और वो पेशावर फ़कीर बन चुके हैं वो नस्ल दर नसल ये काम करते आ रहे हैं फिर अपने छोटे छोटे बच्चों को आगे फ्यूचर में वो भीख मांगने की तरफ लगा देते हैं और आप सब लोग देखते हैं डेली लाइफ में कि वो कैसे उनके छोटे छोटे बच्चे और आगे पीछे उनके साथ साथ मांग रहे होते हैं तो ये मेरा एक बहुत बड़ा कंसर्न है कि मैं इस चीज़ के लिए एक अपनी आवाज़ उठाऊं कि हम इसको क्यों ख़त्म नहीं कर सकते हम क्यों अपने आसपास पास लोगों को नहीं देख पाते जो हमारी खैरत और जकवात के हक़दार हैं और वाकई वो मुस्तक हैं और हम सब ये जानते हैं कि मेरे और आपके नबी सल वसम ने यह फरमाया है कि जो बिला ज़रूरत भीख मांगता है दस्ते दराज़ करता है तो वो कयामत के रोज़ इस हालत में पेश होगा कि उसके जिसम पे और उसके मुँह पे कोश्त नहीं होगा तो हम क्यों ऐसे काम को करें जिससे हम ख़ुद भी गुनागार होते हैं और आप बोलेंगे कि जी आपके बोलने से क्या होता है तो मेरे बोलने से बिल्कुल कुछ नहीं होता मगर एक अच्छी बात है अगर आप और मैं मिलके कुछ ये करने की कोशिश करें तो बहुत कुछ हो सकता है हमारा तो अल्लाह भी ये बोलता है कि अच्छाई और नेकी के कामों में एक दूसरे से ताउन करो बुराई में किसी के साथ तान ना करो तो ये एक अच्छाई है हम क्यों ना आपस में एक दूसरे से तान करें और ये जो बुराई का काम है जो लोग भीख मांग रहे हैं बिला ज़रूरत पेशावरा पेशावर बनकर तो हम उस बुराई के ख़िलाफ़ क्यों ना बोलें खैरात देना सवाब है बिल्कुल जी खैरात देना सवाब है सवाल ये है क्या वो खैरत आपकी दी हुई कबूल हुई किसी भी ऐसे शख़्स को खैरात देना जिसे हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखते हैं हमारे आसपास घूम रहा होता है उसकी एक ही स्टेशन फिक्स होता है एक ही जगह फिक्स होती है वो वहाँ पे खड़ होकर रोज़ाना की बुनियाद पर आपसे खैरात मांग रहा होता है ये गुजारिश है कि आप अपने एक अच्छे काम को दिल से किसी मुस्तह को ढूँढ कर अपने रिश्तेदारों में अपने मोहल्ले में अपने आस तो उसको दें चाहे आप जमा कर लें और उसको दे ताकि आपकी सद का ख़ैरा सकात का आपको भरपूर और बेहतरीन सवाब मिले और अगले मुस्तक की ज़रूरत भी पूरी हो उसके दिल से भी आपके लिए दुआ निकले शुक्रिया ये मेरा एक छोटा सा मैसेज है आप लोगों के लिए चीज़ मुश्किल होती है मगर आपकी थोड़ी सी मेहनत से आपकी थोड़ी सी लगन से वो आसान हो जाती है और किसी गरीब का भला हो सकता है तो हम अपने हाथ से ये पेशावर भिकारीियों को ख़त्म कर सकते हैं अगर हम चाहें तो और हमारे आसपास जो सफ़ेद पोश लोग हैं वो कभी भी आपसे मांगने नहीं आते और हमारी इतनी बिज़ी लाइफ है कि हम उनके घरों में जाके के उनके हालचाल तक भी नहीं पूछते ना ही हमें पता होता है कि उनकी ज़िंदगी कैसे गुजर रही है हम एक बाहर रोड पे भीख मांगते हुए शख़्स को देख के उस पर अफसोस करने लग जाते हैं कि जी ये कितना मुस्तक है ये कितना गरीब है हमें तो पता ही नहीं है कि हमारे इर्द गिर्द हमारे रिश्तेदारों में हमारे मोहल्ले में कितने लोग सफ़ेद पुष की ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनके घरों में खाना है नहीं है हमें ये तो नहीं पता जबकि हमारा सबसे ज़्यादा हक हाँ उन पर है हमें अपने पड़ोस से, से पता करना चाहिए हमें अपने मोहल्ले वालों से पता करना चाहिए हमें रिश्तेदारों से पता करना चाहिए कि उनकी ज़िंदगी कैसे गुजर रही है किस हाल में गुज़र रही है तो ये एक छोटा सा मैसेज है अगर आपको अच्छा लगे तो इसे फॉरवर्ड करिएगा अल्लाह हाफिज़